हेलो मिस रूपरेखा, प्लीज पिकअप द कॉल। रूपरेखा जी, कोई आपको तहे दिल से याद किया है। आप किस काम में व्यस्त हैं जी? आपकी फ़ोन की रिंग बज रही है, कृपया फ़ोन उठाइए और बात कर लीजिए। हेलो मिस रूपरेखा, कोई आपको तहे दिल से याद किया है, जल्दी से कॉल उठाइए और बात कर लीजिए। हेलो जी, आप किस काम में व्यस्त हैं, कृपया फ़ोन उठाइए, नहीं तो कॉल कट जाएगी। प्लीज पिक अप द कॉल।